तैमूर शाहिद साहब जो हैं वो अपना कलाम पेश करेंगे। बहुत शुक्रिया बेग साहब आपका और पति साहब के दावत दी। मैं शायद ये पहली बार है कि अपना कलाम इस तरह पढ़ रहा हूँ, और अपना कलाम कहना भी मुझे मुश्किल लगता है, चूँकि इस तरह चौधरी साहब कह रहे थे कि वो नज़्म लिखने का या गज़ल लिखने का या शेर कहने का जो तजुर्बा है वो शायद सबका अलग होता होगा, लेकिन मेरे लिए वो वैसे ही है कि मैं अंग्रेज़ी का लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल करूँगा कि जैसे हम एक एंटीना कि यहाँ से कुछ आ रहा है और हमने उसे आगे पहुँचाना है, तो वो जितना बस उसकी काविश है नाजिल होती है। खुदा जाने ये कि ये तो बहुत बड़ा एक दावा है, लेकिन मेरा तो ख्याल है कि हर किसी के ऊपर, हर किसी से खुदा कायनात में अपनी आयतें तो उसकी हर जगह हैं, तो कभी कभी तो पहले मैं एक गज़ल से शुरू करता हूँ, फिर एक नज़म। मनम महवे ख़याल ऊ व ऊ महवे ख़याल तू, मनम महवे ख़याल ऊ व ऊ महवे ख़याल तू, न तू बाक़ी न ऊ बाक़ी न मन बाक़ी बस हूँ ही हूँ। नज़ारा गुल का सुंदर है तो लाला क्या कोई कम है, नज़ारा गुल का सुंदर है तो लाला क्या कोई कम है, वो नरगिस हो कि चंपा हो है हर जा वो ही जलवारू, जो बिन पी के बहक जाए वो है तबीयत तमाशा हूँ, जो बिन पी के बहक जाए वो है तबीयत तमाशा हूँ, जो पी के भी न बहके वो वही तबीयत हकीकत जू। दरे सहरा क्यों फिरता है ए मजनू दर बदर अब तक, दरे सहरा क्यों फिरता है ए मजनू दर बदर अब तक, तेरी लैला वो लैला है मी बीनम हर तरफ हर सू। दिखा जो शेख ब्राह्मण को लबे कौसर पे तिश्ना काम, दिखा जो शेख ब्राह्मण को लबे कौसर पे तिश्ना काम, प्याला भर दिया उसको सदा आई हक अल्लाह। पहाड़ों में गुलजारों में ज़मीन पे आसमानों में, पहाड़ों में गुलजारों में ज़मीन पे आसमानों में, नहीं कोई पसे पर्दा है ज़ाहिर मज़हर बाहू। पढ़ो मिलकर ये कलमा सब नहीं कुछ भी हो बस में जब, पढ़ो मिलकर ये कलमा सब नहीं कुछ भी हो बस में जब, उठे दिल में सदा ये तब हक़ अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ये एक नज़्म है जो मैं एक दिन बैठ के, ये मेरे जहन में एक बहुत मशहूर शेर है इकबाल का, जिसका जो हमारे यहाँ अक्सर सुनाया जाता है कि दश्त तो दश्त सहरा भी ना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। तो वो मेरे जहन में आया, तो उसके जवाब में ये एक नज़म आई। ये तो उसका उन्वान है फ़ारिसा मधुबनी से। फ़ारिसा अरबी फ़ारिस से है, हॉर्स राइडर, फीमेल हॉर्स राइडर, और मधुबनी जो है वो एक नाम है जिसमें बहुत हिंदी का एक लफ्ज़ है, उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। मधुबनी अपनी घोड़ी को दौड़ाओ नहीं मधुबनी, बस हो जाओ उस पर हल्के से सवार और छोड़ दो उसे खुला, और देखो वो तुम्हें किन हैरत अंगेज़ मुर्ग़ारों की सैर कराती है। मधुबनी भरोसा रखो मधुबनी, और सौंप तो उसको अपना आप तरोवर के उस पात की तरह जो अपनी कैद से आज़ाद होकर अपने आप को कर देता है पवन के गज़ाल के हवाले। मधुबनी डरो नहीं मधुबनी, और रहने दो अपनी घोड़ी को बेलगाम, कि वो अपनी मस्ती में तुम्हें एक राज भरे जंगल की सैर कराएगी और ले जाएगी उन खुफिया मकामात तक जहाँ उसे मगलूब करके तुम कभी नहीं पहुँच सकती।
कि मधुबनी चकमक की चट्टान के पीछे रिश्ते झिलमिलाते पानियों के जिन चश्मों से पीती है वो अमृत, और जिन झरनों भरे सरसब्ज कोहिस्तानों में वो लेती है अंगड़ाइयाँ। माफ़ कीजिएगा, ये टेक्नोलॉजी के मसले हैं। कि मधुबनी चकमक की चट्टान के पीछे रिश्ते झिलमिलाते पानियों के जिन चश्मों से पीती है वो अमृत, और जिन झरनों भरे सरसब्ज कोहिस्तानों में वो लेती है अंगड़ाइयाँ अपनी सहेलियों के साथ। तुम उसे लगाम देकर कभी वहाँ तक नहीं पहुँच सकती, बस सिवाय इसके कि बन जाओ तुम भी उसकी सखी। मधुबनी रेगिस्तानों की सैर को निकलो मधुबनी, और सवार हो जाओ ऊँटनी पर, और बनाओ उसे अपनी मादर कि वो अपने मीठे दूध में घुली शीतल रात सहरा की तुम पर खोले, और जान में तुम्हारी दश्त की ममता के राज घोले। मधुबनी अपनी माँ को नथ ना पहनाओ मधुबनी, कि सूख जाएगा दूध उसका, और ना पहुँच पाएगी वो कभी नखलिस्तान के पर्दों में छुपी उस झील तक जहाँ वो सिर्फ अपने बच्चों को सैराब करती है। मधुबनी साहिलों को पहुँचो मधुबनी, और इर्द गिर्द बेलों में पड़े सूखे बांस इकट्ठे करो, और फिर उन्हें ताड़ की उतरी छाल से बांधकर एक तख्त बनाओ, और उसको अपना बिछोना करके दरियाओं में उतर जाओ, और खेलो उनकी मौजों से कि वो तुम्हें अपना बनाकर अपने ठट्ठों में झूले झुलाएं और सुनाएं तुम्हें जल तरंगी लोरियाँ। मधुबनी झड़क दो अपने आप से खौफ की सब बेड़ियाँ, और उतार फेंको ये सत्ता का छल जाल। मत करो मधुबनी ऐसी कश्ती का कष्ट जो दे तुम्हें दरियाओं पे हुक्मरानी का गुमान, कि राजपाट की इस मोह माया में तुम्हारा तख्ता यकीनन उल्टा जाएगा। तो मधुबनी बस दे दो अपने आप को धरती की आगोश में जो है तुम्हारी पालनहार, और अपने दिल से निकाल दो अपनी मादरे पुर्रहमत को मुसख्खर करने का ख्याल, कि तुम जनी हो उसी के गीले रहम की, और लौट जाओगी जल्द उसी के सूखे रहम में।